नाज़रीन, वेलकम टू माय चैनल। आज जो रेमेडीज़ आपके साथ में शेयर करने लगी हूँ वो ड्राई कफ से रिलेटेड है। मैंने इससे पहले भी एक वीडियो अपलोड किया है जो मैं लिंक आपके साथ शेयर कर रही हूँ, उस पर आप जाके देख सकते हैं। तो आज जो हमारी रेमेडीज़ जो ड्राई कफ पे हैं वो बहुत सारी होती हैं। सिम्टम सिमिलैरिटी के बेस पे हम उनमें डिफ्रेंशिएट करते हैं कि कौन सी रेमेडी हमने सजेस्ट करनी है। तो आज जो रेमेडीज़ हैं वो भी ड्राई कफ की ही हैं। तो फर्स्ट जो हमारी रेमेडी है वो है कॉस्टिकम में हम देखते हैं कि पेशेंट को ड्राई कफ होती है, लेकिन इसकी खांसी में जो है ठंडा पानी पीने से बेहतरी आना शुरू हो जाती है। जब वार्मथ ऑफ बेड मिलती है तो रात के टाइम बिस्तर में गर्माइश, बॉडी गर्म होना शुरू होती है, उसकी वजह से खांसी में इसका इजाफा होना शुरू हो जाता है। इसमें हमने ये भी देखा है कि पेशेंट का यूरिन कंट्रोल करना मुश्किल होता है। उसको कफ आती है तो उसका यूरिन जो है वो निकलता है ड्रॉप्स की फॉर्म में, या खांसने से भी उसको जो है यूरिन की ड्रॉप्स कंट्रोल नहीं कर सकता पेशेंट। नेक्स्ट जो हमारी रेमेडी है वो है बरपैसकम। बरपैसकम में हम देखते हैं हार्श वॉइस हो जाती है, डीप हॉर्सनेस पाई जाती है, और इसकी जो आवाज़ जो है बेसिकली उसमें हम देखते हैं कि रॉ सोरनेस भी पाई जाती है चेस्ट की। फेरिंग्स में हम देखते हैं कि उसकी सोरनेस है, उसमें दुखन पाई जाती है। नेक्स्ट जो हमारी रेमेडी है वो है नाचा। नाचा में हम देखते हैं इंक्लिनेशन है, अगर कार्डिक लीजन्स हैं उसकी वजह से अगर कफ आ रही है, हार्ट की इन्वॉल्वमेंट है, तो फिर नाचा बेहतर तौर पे इफ़ेक्ट करेगी। नेक्स्ट जो रेमेडी है वो है इकालिफा इंडिका। इकालिफा इंडिका में हम देखते हैं पेशेंट को जो है हेमोप्टिसिस की टेंडेंसी है, आर्टीरियल हैमरेजेस पाए जाते हैं। अगर कफ होती है ड्राई, उसके बाद अगर स्पूटम में ब्लड आ रहा है तो उसमें जो है इकालिफा इंडिका सजेस्ट की जाती है। और ये हम देखते हैं कि इसके रात के वक्त पेशेंट के कंप्लेंट में बहुत ज़्यादा इजाफा हो जाता है, और स्पेशली जो है उसको सुबह के वक्त जो है वो बहुत ज़्यादा कफ है, रात को भी बहुत कफ है, और सुबह में वो उठता है तो बहुत वीकनेस फील होती है। जिस तरह टाइम गुजरता है उसमें तब दिन के टाइम में कुछ स्ट्रेंथ आना शुरू होती है बॉडी में। नेक्स्ट जो रेमेडी अमोनियम ब्रोम। अमोनियम ब्रोम में हम देखते हैं ड्राई कफ है, टिकलिंग थ्रोट की वजह से, अगर खारिश सी खुदकुदी फील होगी गले में, उसके बाद अगर ड्राई कफ आ रही है तो उसमें हम अमोनियम ब्रोम सजेस्ट करेंगे। अमोनियम ब्रोम में भी रात के वक्त बहुत ज़्यादा इजाफा होता है कफ में, स्पेशली 3 AM पे बहुत ज़्यादा इसको पेशेंट को तकलीफ़ होती है, खांसी में इजाफा हो जाता है। तो ये थी चंद एक अद्वियात। नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो से हाजिर होंगे। थैंक्स फॉर वॉचिंग द वीडियो। काइंडली लाइक, शेयर, सब्सक्राइब द चैनल।